हाँ जी दोस्तों, फिर आ गए हैं एक बार फिर डे 5 कुछ यूनिक हो जाए चैलेंज का। ठीक है ना। आज तो एक और बड़ी मज़ेदार लिज्जतदार चैलेंज की एक बात बताने आया हूँ, कुछ यूनिक हो जाएगी। देखो, दिन में तो सभी ने देखा होगा कि सीट बेल्ट के चालान कटते हैं, सबको पता ही होगा। तो क्या कभी किसी ने रात को सीट बेल्ट का चालान कटते देखा है? और रात को कितने बंदों ने ट्रैफिक पुलिस वालों को देखा है? ये बात मुझे कोई बताए तो मज़ा आ जाए। है ना यूनिक चीज़। रात को दुनिया भर के चालान कटते होंगे भाई, ठीक है ना, ओवर स्पीडिंग या कुछ भी प्रॉब्लम की वजह से। बट सबसे बढ़िया बात एक आज तो मैं बता रहा हूँ कि किसी का विदाउट सीट बेल्ट ड्राइविंग करने का चालान कटा हो रात को, तो भाई साहब मैं मान जाऊँ। है ना एक यूनिक चीज़। ऐसी यूनिक चीज़ें बताते रहेंगे, दिल खुश करते रहेंगे। जय हिंद।